I've started the recording so that you people can visit the session once again on our YouTube channel if in case you want to go through the same MCQs again. Okay, so let us start. First question to you is this, students. Genetically similar organisms are produced by dash reproduction. Genetically similar organisms are produced by dash reproduction. You have to send me your reply, students. The option which you think, that is A, B, C, or D. A is sexual, B is asexual, C means both A and B, and D is gametes. You have to tell me genetically similar, students. Genetically similar organisms are produced by dash reproduction. Genetically similar organisms are produced by dash reproduction. I can see majority of you are going with A. Majority of you are going with A, students, which is really surprising. I'll tell you how many of you have got this correct. Varun has got this correct. Varun, well done. Siddharth, your answer is correct. Yes, Siddharth. Shabash, well done, Siddharth. Your answer is correct. Ekta, your answer is correct. Lavi, your answer is correct. Nasra Ansari, your answer is correct. Well done, Nasra Ansari, your answer is correct. Pankaj, your answer is correct. Pankaj Pal, Sahil, Pooja, D'Souza, Jude D'Souza, Shivam, Harini, Bharat, Atharva. Yes, now students are getting this correct. Very good. Payal Avasthi, well done, Payal. Shabash. So students, answer is asexual reproduction. Answer is asexual reproduction. Okay, why do I say asexual reproduction, students? Now in sexual reproduction, gametes are formed. And during meiosis, synapses takes place. जब सिनेप्सिस टेक्स प्लेस होता है मियोसिस के वक्त, एट दैट टाइम रिकॉम्बिनेशंस हैपन, एंड बिकॉज़ ऑफ दीज रिकॉम्बिनेशंस देयर आर जंपिंग ऑफ जीन्स, एंड दीज रिकॉम्बिनेशंस विल मेक श्योर कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आइडेंटिकल, जेनेटिकली आइडेंटिकल ऑफस्प्रिंग्स नहीं बनेंगे. जेनेटिकली आइडेंटिकल ऑफस्प्रिंग्स नहीं बनेंगे, ठीक है? ओके स्टूडेंट्स, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जेनेटिकली आइडेंटिकल ऑर्गेनिजम्स प्रोड्यूस हो जाएंगे फॉर श्योर, बिकॉज गैमेट्स आर नॉट इन्वॉल्व्ड. ऑलराइट, गैमेट्स आर नॉट इन्वॉल्व्ड. चलो, सो देयरफॉर बोथ ए एंड बी तो नहीं होगा. बहुत लोगों ने सी ऑप्शन मार्क किया है. ए कैनॉट हैपन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैनॉट टेक प्लेस सेक्सुअली रिप्रोडक्शन. लाइक फॉर एग्जाम्पल, आपके केस में या मेरे केस में, वी आर प्रोडक्ट्स ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन. सो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में स्टूडेंट्स, कन्फर्म बात है ये, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दिस इज फॉर श्योर दैट जेनेटिकली आइडेंटिकल स्पीशीज नहीं बनेंगे. ओके, आई विल गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट्स. पैरामीशियम अंडरगोज डैश. सेंड योर आंसर्स. ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन, सिंपल बाइनरी फिजन, स्पोर फॉर्मेशन, फ्रेगमेंटेशन. These are four options, and this is going to be very very simple, because if you remember very nicely, आपके textbook में इसका proper image दिया गया है. So I'm sure going by the image, you people must have good idea about this, students. आपको अच्छा खासा idea इसका होगा. Paramecium undergoes dash kind of reproduction. We are very sure about asexual reproduction, but asexual में कौन सी variety है? Yes, well done. Majority of you have got this correct. Very well done. वेरी वेल डन. बहुतों ने रिप्लाई किया है. शिवम शाह, पार्श्व, उर्वी, मनन, भावेश, साहिल, आनंद, पंचाल, क्रिश. वेरी गुड, शाबाश. सो आंसर इज, करेक्ट आंसर इज ए स्टूडेंट्स. एंड इफ यू आर अनेबल टू रिकलेक्ट दिस कंसेप्ट, अगर ये कंसेप्ट में रिकलेक्ट करने में कोई इश्यू हो रहा है, सो दिस इज द इमेज वी शुड रिमेंबर स्टूडेंट्स. ये चेक करो, ये आपके टेक्स्ट बुक का इमेज है. आपके टेक्स्ट बुक में ये बहुत क्लियरली लिख के दिया गया है. It is transverse binary fission. ठीक है, transverse binary fission. All right, let us go ahead, students. Next question. Dash do not reproduce asexually. So अभी बहुत बार ही अपन जब question read करेंगे, तो do not को हम भूल जाके, we can make this mistake. This is very common, students. In entrance exam. ट्रस्ट मी, एंट्रेंस एग्जाम में ये करना बहुत आम बात है. दिस इज वेरी वेरी नॉर्मल कि हम नॉट रीड करना भूल जाए. सो फटाफट से क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के चक्कर में वी विल रीड डैश रिप्रोड्यूसेस
एसेक्सुअली, ठीक है, एसेक्सुअल रिप्रेडक्शन कौन कौन दिखाता है, तो अपन फटाफट से जाके आंसर्स मार्क कर देंगे। पर अगर आप ध्यान से देखो तो क्या पूछा गया है, डैश डू नॉट, सो एज सुन एज यू रीड नॉट, सो नॉट को आपको अनलाइन कर देना है, ठीक है, नॉट को आपको अनलाइन कर देना है। अब ध्यान से देखो क्वेश्चन, टेल मी द आंसर, वेल डन अर्पिता, वेरी गुड एकता, नहीं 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 एकता रॉन्ग आंसर है, यस जेरी डिसूजा योर आंसर इज करेक्ट, हर्षल हर्ष पंचाल आंसर इज करेक्ट, वरुण आंसर इज करेक्ट, हरणी आंसर इज करेक्ट, ईशा, आकांक्षा, पूजा, पार्श्व, कनव, शिवम, शिवम, कनव त्रिवेदी, वंस अगेन भावेश, वंस अगेन अंकिता, पंकज पाल, साहिल, लकीफा, हरिणी, उर्वी, वेल डन आनंद, आंसर्स आर करेक्ट स्टूडेंट्स, वरुण, नसरा अंसारी, मुक्ता, इन सबके मुझे आंसर्स आ रहे हैं, सबके आंसर्स करेक्ट हैं, सबके आंसर्स करेक्ट हैं, नन ऑफ दीज हैज टू बी द आंसर स्टूडेंट्स, नन ऑफ दीज विल रिप्रोड्यूस बाय सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। क्वेश्चन क्या था, डैश डू नॉट रिप्रोड्यूस बाय एस, डू नॉट रिप्रोड्यूस एसेक्सुअली, मतलब क्या, इनमें से कौन सा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं दिखाएगा, ये क्वेश्चन था आपका, इनमें से कौन सा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं दिखाएगा, सो आंसर इज ये सारे के सारे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन दिखाते हैं स्टूडेंट्स, सो आई विल गो विद द डी ऑप्शन, दैट इज नन ऑफ दीज, नन ऑफ दीज, इज दैट क्लियर स्टूडेंट्स, नन ऑफ दीज, सो बी रेडी फॉर सर्च क्वेश्चन। CET में, as I've said you, and as you've been getting the messages from Cash 25 Science Academy family, जितने लोग भी आपके coordinators जो आपके साथ coordinate कर रहे हैं, उन सब ने आपको image भेजा होगा जहाँ पे लिखा गया होगा कि learn it from the house of 99 percentile producers. So if you've been very much experienced in CET के questions and the kind of questions which they ask, I am expecting this CET to be very very simple. But at the same time, do not expect them to keep you matlab very very simple answer straight forward questions ko na dekar wo kuch na kuch questions yahan par ke bhi dal sakte hain even though is question ka level itna zyada tough nahi tha simple tha but still answers bahut sare wrong ho gaye aapke ha answer is d students next pe jata hu main my next question is inside cyst dash division follows dash division is wahan pe galti se aa gaya theek hai inside cyst dash division follows dash division follows dash division I can assure you this yes drasika I saw your answer drasika very good I can assure you this ki isme aap confirm wrong karne wale ho this is my guarantee ke sath main bol raha hu agar aapne question dhyan se nahi read kiya aapka answer wrong ho jayega theek hai students this is for sure om very well done this is the first correct answer which I have seen शाबाश ओम वेल डन ओम वेल डन ओम वेरी गुड कनव त्रिवेदी अकीफा शाबाश वेल डन अकीफा वेल डन निशान सारी पंकज पाल हरणी ईशा गुप्ता उर्वी नाउ पीपल आर कमिंग बैक विद द राइट आंसर नाउ दे आर कमिंग बैक विद द राइट आंसर इनिशियली आई सॉ ए सबने ए मार्क कर दिया पर आप स्टेटमेंट ध्यान से सुनो इनसाइड सिस्ट डैश डिविजन follows dash division jo is likha hai usko please avoid karo theek hai why mistake aa gaya dash division follows dash division so iska matlab kya hai jo aapko pehla aayega letter wo baad mein hota hai aur jo baad mein blank hai wo pehle hoga dash division follows dash division understood aise maine nahi bola ki dash division is followed by agar main aise bolta to aapka answer hota a agar maine aise bola hota dash division is followed by dash division then aapka answer hota a मैंने जानबूझ के ए ऑप्शन रॉन्ग वाला ऑप्शन पहले ही लिखा है ताकि आप वो देख के आंसर मार्क कर दो दैट इज वेयर वी विल परफॉर्म वी विल डू आवर मिस्टेक है ना सो आपको रीड प्रॉपर्ली करना स्टेटमेंट क्या है डैश डिवीजन फॉलोज डैश डिवीजन दैट मींस आई विल गो अहेड विद बी साइटोप्लाज्मिक फॉलोज न्यूक्लियर दैट मींस पहले न्यूक्लियर होगा फॉलोड बाय साइटोप्लाज्मिक मतलब साइटोप्लाज्मिक डिवीजन फॉलो करता है न्यूक्लियर को सो करेक्ट आंसर फॉर दिस इज बी ऑलराइट चलो लेट अस मूव अहेड स्टूडेंट्स आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इज स्पायरोगायरा स्पायरोगायरा अंडरगोस डैश ऑप्शंस आर स्पोरुलेशन फिजन फ्रेगमेंटेशन गैमेटोजेनेसिस स्पोरुलेशन फिजन फ्रेगमेंटेशन गैमेटोजेनेसिस यू कैन इजीली एलिमिनेट वन ऑप्शन ओवर हियर अगर आपको कंफ्यूजन भी है फिर भी यू कैन इजीली एलिमिनेट वन ऑप्शन स्टूडेंट्स एक ऑप्शन तो आराम से आप एलिमिनेट कर सकते हो कौन सा ऑप्शन है वो स्पायरोगायरा पढ़ते ही आई एम वेरी मच श्योर कि सेक्सुअल तो नहीं जाने वाला अगर सेक्सुअल नहीं जाने वाला है गैमेट्स नहीं बनने वाले हैं देयरफॉर ऑप्शन डी को हटा दो इमीडिएटली ऑप्शन डी को एलिमिनेट कर दो गैमेटोजेनेसिस तो नहीं आएगा स्टूडेंट्स दिस इज व्हाट वी वांट टू टीच यू
दिस इज वॉट वी वॉन्ट टू टीच यू हाउ टू एलिमिनेट रॉन्ग ऑप्शन. पहले वो सीखो एंड वंस यू स्टार्ट लर्निंग दैट, वंस यू स्टार्ट अप्लाइंग दैट, यू विल कम टू द राइट आंसर्स. जैसे ये फैक्चुअल थिंग है, दिस इज फैक्चुअल, बट स्टिल आई कैन एलिमिनेट वन ऑप्शन ओवर हियर. डी ऑप्शन आराम से निकल जाएगा. आई कैन सी मेजोरिटी ऑफ यू हैव रिप्लाइड करेक्टली, वेल डन. आंसर इज सी फ्रेगमेंटेशन. आंसर इज सी फ्रेगमेंटेशन. ऑल्सो आई कैन सी मेनी स्टूडेंट्स हैव आंसर्ड ऑल द क्वेश्चंस करेक्टली. बहुत सारे से बच्चे हैं, एटलीस्ट 5 to 6 स्टूडेंट्स, 5 to 6 नेम्स ऐसे हैं जिनके आंसर्स कंसिस्टेंटली राइट जा रहे हैं. दिस इज वेरी वेल डन स्टूडेंट्स. नेक्स्ट क्वेश्चन में जा रहा हूं मैं, ब्रायोफाइलम. दिस विल बी यूजफुल इन योर 11th स्टैंडर्ड ऑल्सो. 11th 12th स्टैंडर्ड में भी ये काम आएगा इफ यू हैव टेकन साइंस और इफ यू आर गोइंग टू टेक अप साइंस. ठीक है. ब्रायोफाइलम अंडरगोज वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन थ्रू डैश. ब्रायोफाइलम नाम सुनते ही Yes, क्या बात है, मिस्टेक हो चुका है. वेल डन. सो ब्रायोफाइलम अंडरगोज वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन व्हिच इज काइंड ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन थ्रू डैश. ऑप्शंस आर स्टेम लीफ रूट नोड्स एंड नोड्स. वी वेरी वेल नो आर प्रेजेंट ऑन स्टेम. चलो क्विकली स्टूडेंट्स, नाउ नोड्स हैव बड्स. And buds can be vegetative buds or floral buds. That is different thing. ये option, ये question आपको कहीं और लेकर जा रहा है. ठीक है, options आपको कहीं और लेकर जा रहे हैं. Try to identify the correct answer. The correct answer is leaf, students. Leaf is the right answer. जहां भी आप bryophyllum सुनो, पहले leaf अपने आप को याद दिला दो. As soon as you hear this term bryophyllum, you should always go to leaf. पहले leaf को recollect कर लो. Leaf, and then go back to the question. फिर आगे क्वेश्चन रीड करो. ब्रायोफाइलम रीड करते ही आपको पहले लीफ स्ट्राइक हो जाना चाहिए एंड देन यू शुड थिंक अबाउट एनीथिंग एल्स. ऑलराइट, लेट्स मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन. गैमीट्स आर फॉर्मड बाय डैश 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 डैश. ऑप्शंस आर माइटोसिस, मियोसिस, स्पोरिलेशन, नोड्स. स्पोरुलेशन मतलब क्या? स्पोर फॉर्मेशन होता है. स्पोरुलेशन मतलब क्या? स्पोर फॉर्मेशन होता है. गैमीट्स कैसे बनते हैं? बाय द वे, प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ गैमीट्स इज नोन एज गैमेटोजेनेसिस. ठीक है, प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन और प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन ऑफ गैमीट्स को क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? यू कैन नोट दिस डाउन. फॉर्मेशन ऑफ गैमीट्स को हम बोलते हैं गैमेटोजेनेसिस. टर्म समझ में आया? गैमेटोजेनेसिस. जेनेसिस मींस प्रोडक्शन एंड गैमीट का प्रोडक्शन है, देयरफॉर गैमेटोजेनेसिस. दिया मंडल, वेल डन. योर आंसर इज करेक्ट दिया. शाबाश, वेल डन दिया. वेरी गुड रिशु. सो आंसर इज स्टूडेंट्स मियोसिस. मियोसिस इज द राइट आंसर. गैमीट फॉर्मेशन मियोसिस के वजह से ही होगा. एंड दिस इज द सीक्रेट वेयर वी शुड ट्राई टू आइडेंटिफाई द डिफरेंस बिटवीन सोमैटिक सेल एंड योर सेल्स विच आर प्रेजेंट इन द गोनाड्स. तो जो जर्म सेल्स होते हैं स्टूडेंट्स, देयर आर टू काइंड्स ऑफ सेल्स इन योर बॉडी. Human body, अगर मैं example ले लूं, तो there are two kinds of cells. One is somatic cell and one is germ cell, germinal cells. So these germ cells will give rise to gametes. If I speak about human beings में male की बात करूं, तो मैं बोलूंगा spermatogonia sperms बनाते हैं. Now spermatogonia, ये देखो students, look on the screen, ये देखो. So when I speak about spermatogonia are diploid and they will undergo meiosis to give you sperms, and that is a haploid cell. Why do I need haploid cell? Kafi simple hai. In sexual reproduction there are two parents. So half the number of chromosomes are going to come from male, half the number of chromosomes are going to come from the female counterpart, mother and father. Half of chromosomes contribute karenge. So agar sperm diploid hua, to ye to tetra ban jayega na, char char set of chromosomes mil jayenge bacche ko. He'll be super powerful. Hai na? To wahan tak baat na pahunch jaye, iske liye humko half of karna padega. So therefore meiosis, also known as, you can note this down, meiosis is also known as reduction division. Okay, let's move ahead. Zygote divides by dash. Next question.
zygote divides by dash. I can see majority of you going for A. Till now, only 5 answers have come with B. For second question, student, second question. Yes, ye dekho, A, line se A hai answers, baap re. I'm not saying A is wrong. अब तक मैंने ए रॉन्ग नहीं बोला है. ओके, ए बी नाउ थोड़ा सा प्रोपोर्शन बढ़ गया बी का. ओके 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 श्रेयस किरवी वेल डन, हीरा सिंह वेल डन. सो आंसर इज ए ही है. ओके एकता से सॉरी आंसर ए ही है नॉट बी. ओके जैरी डिसूजा सेज ए ए ए 3 बार ये लिख दिया है. उर्वी यादव ने ये लिख दिया है. स्टूडेंट्स Try to understand this statement. Statement समझने की कोशिश करो. हर्ष पंचाली तो confusing है यार. तो 3 बार B mark कर रहा है, 4 बार A mark कर रहा है. All right students. So answer is, answer check करते हैं. Zygote divides by mitosis. Zygote divides by mitosis. Okay हर्ष पंचाल. Try to understand the reason behind this. क्या reason है sir? Please बताओ मुझे. Simple सा reason है. ये check करो students. So अपन जब इस तरह से आगे बढ़ते हैं, ये देखो जो आपके गैमिट्स होते हैं, सपोज आई विल टेक एग्जांपल ऑफ स्पर्म एंड ओवम. ठीक है स्टूडेंट्स. सो स्पर्म इज जस्ट अ सेकंड. यस स्पर्म इज हैप्लोइड. ओके एंड ओवम इज आल्सो हैप्लोइड. ओके जब ये दोनों मिल जाएंगे तो क्या बनेगा? तो बन जाता है फर्स्ट सेल. वेल डन अकीफा. First cell banega and that is known as zygote. And students, zygote is diploid kyunki n plus n will give me 2n. Now imagine karo, aapko aapka body jo multicellular hai, aapka body kya hai? Multicellular. 2n jo hai, wahi aapko multiply karke chahiye na. Do you want your cells to be haploid? Tell me students. आप तभी अपने सेल को हैप्लोइड चाहोगे व्हेन यू आर अबाउट टू प्रोड्यूस इदर स्पर्म और ओवम. ओनली देन, अदरवाइज योर बॉडी वांट्स डिप्लॉइड सेल्स. आपके बॉडी को कौन सा सेल चाहिए? डिप्लॉइड सेल्स. स्टूडेंट्स कौन सा सेल्स चाहिए? डिप्लॉइड सेल्स. अंडरस्टूड? डिप्लॉइड मतलब हमको ये जो सेल बना है इसका जेरोक्स करना है. जेरोक्स कॉपीज बनानी है इसकी. जेरोक्स कॉपी अगर बनानी है मुझे तो मैं किसको याद करूंगा? मैं याद करूंगा माइटोसिस को. किसको याद करूंगा? माइटोसिस को. दैट इज मल्टीप्लीकेशन डिविजन. रिडक्शन डिविजन को नहीं याद करना. रिडक्शन डिविजन आप कब याद करोगे? रिडक्शन डिविजन कब याद करेंगे? व्हेन स्पर्म्स आर बीइंग प्रोड्यूस्ड, व्हेन ओवा आर बीइंग प्रोड्यूस्ड. ओके ओवा इज प्लूरल, ओवम इज सिंगुलर. जब ओवा प्रोड्यूस करना है फीमेल को या जब स्पर्म प्रोड्यूस करना है मेल को, ओनली दैट टाइम, ओनली एट दैट टाइम वी आर एक्सपेक्टिंग मियोसिस टू हैपन. अदरवाइज माइटोसिस. आपको फिंगर में इंजरी हो गई, आपका फिंगर वापस से थोड़ा थोड़ा, ये स्किन जो सपोज कट गया था कोई स्किन, वापस से डेवलप हो रहा है. वो कैसे डेवलप हो रहा है? माइटोसिस से. समझ में आ गया? कोई पार्ट अगर रीजनरेट हो रहा है, अपन एडवर्टीजमेंट में देखते ना, डेड स्किन को निकाल के फेंक देगा ये फेस वॉश, है ना. एंड न्यू स्किन्स को आप, न्यू स्किन आपका आ जाएंगे, नए सेल्स आ जाएंगे. एवर यूज एंड ऑल दोस कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स. सो दे आर ऑल वर्किंग ऑन द सेम आइडिया. दे आर प्रमोटिंग माइटोसिस स्टूडेंट्स. एंड इन योर बॉडी माइटोसिस इज हैपनिंग एवरी सिंगल सेकेंड. ठीक है, हर सेकेंड, हर वक्त माइटोसिस चालू है आपकी बॉडी. देयरफॉर एक फॉर्मूला ट्राई करो. आप पेन से अपने हाथ पे एक लाइन ड्रॉ कर दो. एंड जब भी आप नहाने जाओ, मेक श्योर कि इस लाइन को आप इस पे सोप ना लगाओ, इसको साफ मत करना इस लाइन को. और मुझे बताना 2 हफ्ते 3 हफ्ते बाद भी ये लाइन रहता है कि नहीं रहता है. आंसर इज नहीं रहेगा. क्यों नहीं रहेगा? क्योंकि जो अपर सेल्स है, एपिडर्मिस के जो सेल्स है, वो भी डेड होते हैं ना, तो वो निकल जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा. हमको जैसे नॉर्मल डस्ट पार्टिकल्स अपन कैसे इसे हटा देते हैं, वैसे आपको सेल्स दिखते नहीं, बट दीज सेल्स आर बींग शेड ऑफ. इन सेल्स को फेंका जा रहा है, ऊपर के सेल्स मर के हट जाते हैं. देयरफॉर माइटोसिस हैज टू हैपन. माइटोसिस नहीं होता तो इतनी जेरोक्सकॉपी कैसे अपन बनाएंगे? खाली सेल का लॉस होगा, अपन गेन नहीं कर पाएंगे. अंडरस्टूड? तो इसका आंसर क्या है? जायगोट डिवाइड्स बाय, जायगोट इज द फर्स्ट सेल ऑफ योर बॉडी स्टूडेंट्स.
जायगोट से बॉडी आगे बनने वाला है, हैज टू बी माइटोसिस. सो इट वॉज अ ह्यूज डिसअपॉइंटमेंट टू सी सो मेनी ऑफ यू गोइंग फॉर मियोसिस. बहुत सारे ऑप्शन मुझे आंसर ए आए थे विच आर रॉन्ग. सो दोज आंसर्स आर रॉन्ग. करेक्ट आंसर इज माइटोसिस. यू कैन टेक स्क्रीनशॉट ऑल्सो इफ यू नीड. आई विल गो अहेड विद द नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट्स. आई एम गोइंग अहेड विद द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा. हिबिस्कस इज बायसेक्सुअल. हिबिस्कस इज बायसेक्सुअल सो इट हैज डैश वॉल्स. हिबिस्कस इज बायसेक्सुअल सो इट हैज डैश वॉल्स. सेंड योर आंसर्स. वेल डन ओम एकता. शाबाश एकता. जारेड ओके. आपको मुझे ऑप्शंस बताने स्टूडेंट्स. ए बी सी डी. नंबर्स मत बताना. ए बी सी डी आपको बताना है. ए बी सी डी ठीक है. You have to mention A, B, C, D. Which is the option you will be going ahead with? Which is the option you would like to go ahead with? Hibiscus is bisexual. Remember what is bisexual? Bisexual means male as well as female gamete. Or else I should say, male as well as female reproductive whorls are present in that flower. So many of you, Mrunmayi, wrong select kar liya hai Mrunmayi. Dhyan se dekh kya pucha hai. मैंने तुझे इन्फॉर्मेशन कुछ और दिया है बट पूछा कुछ और है. कॉमा के बाद स्टेटमेंट चेंज हो जाता है. चेक कर. हिबिस्कस इज बायसेक्सुअल कॉमा सो इट हैज डैश वॉल्स. वेल डन क्रिश. हिबिस्कस इज बायसेक्सुअल दैट इज वन फैक्ट. सो इट हैज डैश वॉल्स. हाउ मेनी वॉल्स अ फ्लावर वुड हैव. हाउ मेनी वॉल्स अ फ्लावर हैज स्टूडेंट्स ओवरऑल. इट हैज फोर वॉल्स करेक्ट. Calyx, corolla, androecium, gynoecium. So by mentioning the example, I made sure कि आपको समझ जाए मैं किसकी बात कर रहा हूँ. Hibiscus has four whorls. Answer is four. मैंने जानबूझ के आपको sexual whorls की तरफ लेकर गया ताकि आपका ध्यान वहां चले जाए. आपका ध्यान कहाँ गया? आप सबका ध्यान जिन जिन ने रॉन्ग आंसर दिया, जिन जिन ने आंसर दिया है बी, उनका ध्यान कहाँ गया? You thought I'm asking about reproductive whorls. बट चेक करो मेरे इस क्वेश्चन में कहीं भी है क्या रिप्रोडक्टिव वर्ल्स? नो. क्वेश्चन क्या है? हिबिस्कस इज बायसेक्सुअल इट हैज डैश वर्ल्स. आई हैव नॉट मेंशन इट हैज डैश रिप्रोडक्टिव वर्ल्स. डिड यू गेट योर मिस्टेक? उनमें ही समझा मिस्टेक समझा. शाबाश. ओके चलो आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स. लेट्स गो टू नेक्स्ट क्वेश्चन. ध्यान देना इसमें. डैश इज मेड अप ऑफ डैश व्हिच इज अ पार्ट ऑफ एक्सेसरी फ्लोरल वर्ल्स. डैश इज मेड अप ऑफ डैश which is a part of accessory floral whorls. Dash is made up of dash. Dash is made up of dash. Very good, very good. बहुत लोगों का मिस्टेक हो रहा है. I can see. ये देखो सी. बाप रे ध्रुव शाह. पहला आंसर करेक्ट आया आई गेस. ध्रुव शाह. वेल डन ध्रुव. मुक्ता बबूल. कनव. वेरी गुड हर्ष पंचाल. पूर्वी यादव. पूजा. हाँ अब राइट आंसर आना शुरू हो गए हैं. राइट आंसर आना शुरू हो गए हैं स्टूडेंट्स. वेरी गुड. सो आंसर इज ए. लेट अस एलिमिनेट रॉन्ग ऑप्शंस स्टूडेंट्स. लेट अस एलिमिनेट रॉन्ग ऑप्शंस. सो क्वेश्चन रीड करो. डैश इज मेड अप ऑफ डैश. ठीक है क्वेश्चन क्या है? डैश इज मेड अप ऑफ डैश मतलब जो पहला ब्लैंक है वो लार्जर वर्ड है और वो किससे बना हुआ है तो सेकेंड ब्लैंक इज स्मॉलर. समझ में आ गया? सो जो बड़ा वाला है दैट इज वर्ल, जो छोटा वाला है दैट इज द इंडिविजुअल कंपोनेंट ऑफ दैट वर्ल. सो कैलिक्स बना हुआ है सेपल से, ये तो राइट है. नेक्स्ट सेपल्स बना हुआ है कैलिक्स से, सो बी ऑप्शन तो गया. पेटल्स बना हुआ है करोला से, सी ऑप्शन तो गया. करेक्ट है. सो बी और सी तो गायब. आई विल हैव टू गो अहेड विद ए. Are you understanding the question, students? समझ में आ रहा है कैसे eliminate कर रहा हूं मैं? समझ में आ रहा है? Yes, Isha, Runmayi, Bhavesh, Muskan, Anand, well done, Anand. Now I don't know कि कितने लोग बाकी लोगों के answers देख के answer कर रहे हैं. इसका तो मुझे idea नहीं है. But this is how you have to approach the question, students. Try to eliminate the wrong options. Try to eliminate the wrong options. All right? All right. चलो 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 लेट अस गो अहेड. लेट अस गो अहेड स्टूडेंट्स. आगे चले जाते हैं. सो इसका आंसर है ए. राइट आंसर इज ए स्टूडेंट्स.
Okay, right answer is A. Next question. अच्छा, if in case the meeting ends, students, you have to join me by using the same link and password. अगर मीटिंग एंड होती है, आपको मुझे वापस से ज्वाइन करना है बाय यूजिंग द सेम लिंक एंड पासवर्ड. यूजिंग द सेम लिंक एंड पासवर्ड. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, टू मेल गैमेट्स आर रिलीज इन डैश. टू मेल गैमेट्स आर रिलीज इन डैश. एज सून एज वी रीड अबाउट टू मेल गैमेट्स, यू विल इमीडिएटली गो इन टू एंजियोस्पर्म्स. फ्लावरिंग प्लांट्स में चले जाओगे. एंड ओवर हियर आई कैन सी राइट आंसर. वेल डन पूजा, आपका आंसर रॉन्ग है. दृष्टि का आंसर इज करेक्ट. वेल डन सोहम आंसर करेक्ट है. नसर आंसर करेक्ट है. रुश पटेल आंसर इज राइट. ईशोक आंसर इज राइट. वरुण, श्रेयस, मुस्कान, लवि गुप्ता, मुक्ता बहुल, हर्ष पंचाल, पूजा, अकीफा, उर्वी, तनुषा, अंकिता, पंकज पाल. वेरी गुड. राइट आंसर. राइट आंसर सिंपल वाला था ये. एम्ब्रियो सैक इज द आंसर स्टूडेंट्स. एम्ब्रियो सैक इज द आंसर फॉर यू. एम्ब्रियो सैक इज द आंसर फॉर यू. वेल डन. नेक्स्ट, testes are present in dash cavity. Testes are present in dash cavity. Hitarth, very good. Nasra, very good. Shabash Bhavesh, Harsh Panchal, okay. Purvi Yadav, Mukta. All right, students. ये देखो, ये question में आ गया. वापस से variety आ गई है. A and B. कोई ए बोल रहा है, कोई बी बोल रहा है. सी एंड डी में कोई इंटरेस्टेड नहीं है. सीधी सी बात है, टेस्टिस की बात हो रही है. टेस्टिस आर प्रेजेंट, टेस्टिस का लोकेशन पूछा जा रहा है. सो प्रोस्टेट से तो कोई लेना देना नहीं है. प्रोस्टेट कहाँ प्रेजेंट है? इट इज प्रेजेंट सुपीरियरली, काफी ऊपर प्रेजेंट है. राइट. ओवेरियन कैविटी नाम कोई चीज ही नहीं होता. एंड बाय द वे, ओवरी इज प्रेजेंट इन द फीमेल एंड टेस्टिस वी आर स्पीकिंग अबाउट मेल. करेक्ट. सो टेस्टिस कहाँ प्रेजेंट रहेंगे? या ए या बी. आप लोग मैक्सिमम लोग जा रहे हो ए के साथ. That is the answer, students. Outside abdominal cavity. That is the right answer. And textbooks में ऐसा भी लिखा जाता है. Testes are present in the extra abdominal pouch, known as scrotum. Okay? Extra abdominal pouch, known as scrotum. Is this understood, students? Yes. याद तक समझ में आ रहा है सबको? याद तक समझ में आ रहा है, students? So this is the answer. ये आंसर है आपका. तो अब तक मजा आ रहा है? यस, अब तक मजा आ रहा है सबको? यस स्टूडेंट्स, टेल मी, इंटरेस्टिंग है? क्वेश्चंस मजा आ रहे हैं? रिवीजन हो रहा है? पूरे चैप्टर का रिवीजन हो रहा है. दैट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग. चैप्टर का रिवीजन होना बहुत जरूरी बात है. ओके. एंड यू शुड रिकग्नाइज द चैप्टर बाय दीज एमसीक्यूज. आपको ये एमसीक्यूज रीड करके चैप्टर समझ में आ जाए, चैप्टर याद आ जाए, दैट शुड बी योर मोटिव. सो देयरफॉर एवरी टाइम बिफोर एवरी लेक्चर चैप्टर्स आर बीइंग अनाउंस. अगर आपका टाइम टेबल आप देखो, ठीक है, अगर आपका टाइम टेबल आप चेक करो, शेड्यूल जो भेजा जा रहा है आपको, तो उसमें आपको चैप्टर के भी नाम लिखे जा रहे हैं. सो चैप्टर का नाम अगर आप देख लो, तो उसकी तैयारी करके आओगे तो आपको और मजा आएगा लेक्चर्स. ठीक है, यू विल एंजॉय दीज लेक्चर्स इवन मोर. यस, ट्रू, करेक्ट. एक चल आगे चलें. Should we move ahead? Next, students. Oviduct is dash-shaped. Quickly. Oviduct is dash-shaped. Options are globular, funnel, disc, cylindrical. Oviduct is also known as fallopian tube. Fallopian tube ka dusra naam hai oviduct. Present in female reproductive tract. Female reproductive tract. Majority of you have given correct answer. I have still not seen the wrong answer from anyone. All of you have given B. That is the answer, students. Well done. Well done. Shabash. Now, I was going through your textbook. And textbook mein aur zyada cheeze mention nahi ki gayi hain. Reproductive system, when you come to your 12th standard, 12th standard science biology mein, iske upar kaafi detail mein information diya gaya hai. And uske basis pe to aur questions ban sakte the. But as I said, aapke CET mein, make sure you stick to your textbooks only. Aap dekhoge, 5 to 10 days में मार्केट में अच्छी खासी बुक्स आ जाएंगी भर भर के. बट माई एडवाइस टू यू इज गो फॉर योर टेक्स्ट बुक्स. डू नॉट रेफर एनी अदर एक्सटर्नल बुक्स जिसमें टफ कुछ क्वेश्चन आपके फ्रेंड्स पूछेंगे, कि आपके फ्रेंड्स बताएंगे आपको एक बुक आ गया उसमें टफ टफ क्वेश्चन है, मजा आता सॉल्व करने में. सो ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने ही मा जाओ जिसमें टफ आपको मिलने वाले हैं क्वेश्चन. क्योंकि अगर आपको क्वेश्चन आपके टेक्स्ट बुक का नहीं है, क्वेश्चन आपके टेक्स्ट बुक के बाहर सा है, तो इट इज यूजलेस. ठीक है, किसी काम का नहीं है.
solve those questions which are from your textbook only. Okay, next question. Endometrium develops due to, or I should say, endometrium is maintained by. Very good. बहुत लोग आंसर दे रहे हैं बी. वेल डन, अब तक बी का मेजोरिटी है. अच्छा, ए भी आ गया है लाइन में, शाबाश. सी एंड डी को कोई नहीं पूछ रहा, ठीक है स्टूडेंट्स, लेस देन 1 मिनट रिमेनिंग. जॉइन मी अगेन क्विकली फॉर द सेशन. जॉइन मी अगेन बाय द सेम लिंक एंड पासवर्ड एंड वी विल लुक इन टू द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. ठीक है, वापस से इस आंसर को देखेंगे, ये क्वेश्चन का क्या आंसर होता है वो चेक करेंगे. ओके, जॉइन मी अगेन वेरी क्विकली स्टूडेंट्स, आई एम वेटिंग फॉर यू. यूज द सेम लिंक एंड पासवर्ड.